जेके 24/7 के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका खैर मकदम है। ज़िला बड़गाम में जो है इस वक्त शदीद ज़्यादाबारी हो रही है और मौसम मौसमियात का ये प्रेडिक्शन थी 11 और 12 तारीख को जो है कहीं कहीं पर जो है मगरबी हवाएं आ सकती है और यहाँ पर विंड स्टॉर्म भी आ सकता है और यहाँ पर बारिशें भी गिर सकती है। और हमने देखा काफ़ी तेज़ गति से जो है ओले यहाँ पड़ रहे हैं और बागात मालिकान का जो है काफ़ी नुकसान हो सकता है। इसमें हमने देखा ज़िला बड़गाम में हर जगह पर जो है इस वक्त ज़ालाबारी हो रही है और तेज़ गति से जो है ओले पड़ रहे हैं और काफ़ी नुकसान हो सकता है बागातों को। और यहाँ पर जो है इस वक्त कंटिन्यूसली काफ़ी तेज़ गति से जो है बारिश के साथ साथ ओले पड़ रहे हैं और ये जो है काफ़ी नुकसान दे सकते हैं बागातों के लिए, खासकर जो मेवा बागात हैं उनके लिए जो है ये बहुत नुकसानदेह है। आप जुड़े रहें जेके 24/7 डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ।